वेलकम फ्रेंड्स, मैं ब्रिज आपका स्वागत करता हूं रश्मि रथी के इस अगले कड़ी में। पिछले कड़ी में हम लोगों ने देखा कि कृष्ण साम दाम जितनी भी चाल चल सकते थे, इससे कर्ण को समझाने की कोशिश की। आज हम लोग देखेंगे कर्ण का जवाब, और ये रामधारी सिंह दिनकर जी कर्ण बने बिना इसे नहीं लिख सकते थे। ये पाठ करके, ये पढ़ के या सुन के ऐसा प्रतीत होता है कि कृष्ण और कर्ण के बीच जो बात हुई होगी वो इसी रूप में ही हुई होगी। ये केवल रश्मि रथी लिखने के लिए दिनकर जी के कलम की नहीं, उनके कर्ण की भी जरूरत पड़ी होगी। ये स्टार्ट करता हूं मैं। कृष्ण सब कुछ समझा चुके हैं, युद्ध रोकने के लिए हर चीज बता चुके हैं। अब उसके आगे कर्ण का जवाब। सुन सुन कर कर्ण अधीर हुआ, क्षण एक तनिक गंभीर हुआ। फिर कहा, बड़ी यह माया है जो कुछ आपने बताया है। दिनमणि से सुनकर वही कथा, मैं भोग चुका हूं ग्लानि व्यथा। जब ध्यान जन्म का धरता हूं, उन्मन यह सोचा करता हूं, कैसी होगी वो माँ कराल, निज तन से जो शिशु को निकाल धारा में धर आती है, यथवा जीवित दफनाती है। सेवती मास 10 तक जिसको, पालती उदर में रख जिसको, जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है। आती फिर उसको फेंक कहीं, नागिन होगी वो नारी नहीं। हे कृष्ण आप चुप ही रहिए, इस पर न अधिक कुछ भी कहिए। सुनना न चाहते तनिक श्रवण, जिस माँ ने किया मेरा जनन, वह नहीं नारी कुल पाली थी, सर्पिणी परम विकराली थी। पत्थर समान उसका हिय था, सुत से समाज बढ़कर प्रिय था। गोदी में आग लगा करके मेरा कुल वंश छिपा करके, दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। माँ का पै भी न पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने। वो तो यशस्विनी बनी रही, सबकी भव मुझ पर तनी रही। कन्या वो रही परिणीता, जो कुछ बिता मुझ पर बिता। मैं जाति गोत्र से दिनहीन, राजाओं के सम्मुख मलिन। जब रोज अनादर पाता था, कह शूद्र पुकारा जाता था। पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तब भी तो कटी नहीं। मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अनल में जलता था। सब देख रही थी दृश्य प्रथा, माँ की ममता पर हुई वृथा। छिपकर भी तो सुध ले न सकी, छाया अंचल की दे न सकी। पांच तनय फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली। कुंती गौरव में चूर रही, मुझ पतित दूर से दूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ क्या कुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है? क्या 5 पुत्र हो जाने पर, सुत के धन धाम गंवाने पर, या महानाश के छा जाने पर, अथवा मन की घबराने पर नारियां सदैव हो जाती है, बिछड़ों को गले लगाती है? कुंती जिस भय से भरी रही, तज मुझे दूर हट खड़ी रही। वो पाप अभी भी है मुझ में, वो साप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वो डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा? सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुण्य चरित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता हृदय, मेरा सुख या पांडव की जय। यह अभिनंदन नूतन क्या है, केशव यह परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुर्धर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय, जब यह समाज निष्ठुर निर्दय, किंचित न स्नेह दर्शाता था, विष व्यंग सदा बरसाता था। उस समय सुअंक लगा करके, अंचल के तले छिपा करके, चुंबन से कौन मुझे भरकर, तारणा ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ भजू किसको, जननी है वो तजू किसको। हे कृष्ण जरा यह भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए। धूलों में मैं था पड़ा हुआ, किसका स्नेह पा बड़ा हुआ। किसने मुझको सम्मान दिया, नृपता दे महिमावान किया। अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को क्रुद्ध देख। भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन। निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया। पर कहते जिसे असल जीवन, देने आया वो दुर्योधन। वो नहीं भिन्न माता से है, बढ़कर सोदर भ्राता से है। राजा रंग से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों में मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके, कर्तव्य क्या क्या न किया उसने। मुझको 9 जन्म दिया उसने, है ऋणी कर्ण का रोम रोम। जानते सत्य यह सूर्य सोम, तन मन धन दुर्योधन का है, यह जीवन दुर्योधन का है।
सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, केशव मैं उसे न छोड़ूंगा। सच है मेरी है आस उसे, मुझ पर अटूट विश्वास मुझसे, हाँ सच है मेरे ही बल पर ठाना है उसने महासमर पर मैं कैसा पापी होऊंगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रह साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य सुयस उससे पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है, तज उसे भाग यदि जाऊंगा, कायर कृतघ्न कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तनय, जिसको होगा ये प्रत्यय, संसार मुझे धिक्कारेगा, मन में वो यही विचारेगा। फिर गया तुरंत जब राज मिला, ये कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं ही ना सहूंगा विषम डंक, अर्जुन पर भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर कर ही, अर्जुन ने अद्भुत नीति कही। चल चाल कर्ण को फोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया। कोई भी कहीं न चूकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तप त्याग शील जप योगदान मेरे, होंगे मिट्टी समान मेरे। लोभी लालची कहाऊंगा, किसको क्या मुंह दिखाऊंगा। जो आज आप कह रहे आर्य, कुंती के मुंह से कृपाचार्य। सुन वही हुए लज्जित होते, हम क्यों रण को सज्जित होते। मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न कभी जाते वन को। लेकिन नौका तट छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चली। यह बीच नदी की धारा है, सूझता न कुल किनारा है। ले लील भले यह धार मुझे, लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्माधिराज का ज्येष्ठ बनो, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनो। कुल की पोशाक पहन करके, सिर उठा चलू कुछ तन करके। इस झूठ मूठ में रस क्या है, केशव या सुयस सुयस क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका। अपना न नाम जो ले सकते, परिचय न तेज से दे सकते। ऐसे भी कुछ नर होते हैं, कुल को खाते और खोते हैं। विक्रमी पुरुष लेकिन सिर पर चलता न छत्र पुरखों का दर। अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत से पाता है। सब देख उसे ललचाते हैं, कर विविध यत्न अपनाते हैं। कुल जाति नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ एक धन मेरा। कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। अब वंश चकित भरमाया है, खुद मुझे ढूंढने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने परन से विचरूंगा क्या। रण में कुरुपति का विजय वरण, या पार्थ हाथ कर्ण का मरण। हे कृष्ण यही मति मेरी है, तीसरी नगति मेरी है। मैत्री की बड़ी सुखद छाया, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार योग्य होगा वह नर, जो पाके ऐसा भी तरुवर हो। अलग खड़ा कटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की बाह कही मैंने, जिस तरु की छाह कही मैंने, उस पर नवार चलने दूंगा, कैसे कुठार चलने दूंगा। जीते जी उसे बचाऊंगा, या स्वयं आप कट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब उससे तोल सकता धन। धरती की तो क्या है विषाद, आ जाए अगर बैकुंठ हाथ। उसको भी न्योछावर कर दूं, गुरुपति के चरणों में धर दूं। सिर लिए स्कंद पर चलता हूं, उस दिन के लिए मचलता हूं। यदि चले वज्र दुर्योधन पर, ले लूं बढ़कर अपने ऊपर। कटवा दूं उसके लिए गला, चाहिए मुझे और क्या भला। सम्राट बनेंगे धर्मराज, या गुरुराज पाएगा ताज। लड़ना भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको न कहीं कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है। गुरुराज चाहता मैं कब हूं, साम्राज्य चाहता मैं कब हूं। क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको ना आज तक पहचाना। जीवन का मूल समझता हूं, धन को मैं धूल समझता हूं। धन राशि भोगना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। भुजबल से कर संसार विजय, अगणित समृद्धि का संचय। दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा भी छू न सकी मन को। वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं। बस यही चाहता हूं केवल, दान की देव सरित निर्मल। करतल से झरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुक्ष है राज्य क्या है केशव, पाता क्या नर प्राप्त विभव। चिता प्रभुत्व अल्पहास, कुछ चाक चित कुछ पल विलास। पर वह भी यही गवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझसे मनुष्य जो होते हैं, कंचन का भार न धोते हैं। पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को। जग से न कभी कुछ लेते हैं, दान ही हृदय का देते हैं। प्रासादों के कनकाब शिखर होते हैं कबूतरों के घर।
महलों में गरुड़ न घूमता है, कंचन पर कभी न सोता है, रहता वो कहीं पहाड़ों में, सैलों के फटी दरारों में। होकर सुख समृद्धि के अधीन, मानव होता निज तप क्षीण, सत्ता क्रीट मणिमय आसन, करता मनुष्य का तेज हरण। नर विभव हेतु ललचाता है, पर वही मनुष्य को खाता है। चांदनी पुष्प छाया में पल, नर भले बने सुमधुर कोमल, पर अमृत क्लेश का पिए बिना, आतप अंधड़ में जिए बिना, वो पुरुष नहीं कहला सकता, विघ्नों को नहीं हिला सकता। उड़ते जो झंझावातों में, बीते सो वारी प्रभातों में, सारा आकाश अंग जिसका, बिजदर भुजंग भोजन जिसका, वो ही फड़िबंद छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुड़ कृष्ण मैं पक्षीराज, सिर पर न चाहिए कोई ताज, दुर्योधन पर है विपत घोर, सकता न किसी विदु से छोड़। रणखेत पाटना है मुझको, अभी पास काटना है मुझको, संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्रलय घहराता है, रह रह कर भुजा फड़कती है, बिजली सी नसें चढ़कती है, चाहता तुरंत मैं कूद पड़ूं, जीतू की समर में डूब मरूं। अब देर नहीं की जय केशव, अब शेर नहीं की जय केशव, धनु की डोरी तन जाने दे, संग्राम तुरंत ठन जाने दे। तांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योति कुछ पाएगा, पर एक विनय है मधुसूदन, मेरी यह जन्म कथा गोपन, मत कभी युधिष्ठिर को कहिए, जैसे हो इसे छुपा रहिए। वो इससे जान यदि जाएंगे, सिंहासन को ठुकराएंगे, साम्राज्य न स्वयं लेंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे, मैं भी संपत्ति क्या पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा। पांडव वंचित हो जाएंगे, दुख से न छूट पाएंगे। अच्छा अब चला आर्य प्रणाम, अच्छा अब चला प्रणाम आर्य हो, शीघ्र समर के सिद्ध कार्य, रण में ही अब दर्शन होंगे, सर से चरण स्पर्शन होंगे। जय हो दिनेश नभ में विहरे, भूतल में दिव्य प्रकाश भरे। रथ से राधेय उतर आया, हरि के मन में विस्मय छाया, बोले कि वीर शतबार धन्य, तुझसा न कोई मित्र अनन्य, तू कुरुपति का ही नहीं प्राण, तू नरता का है भूषण महान। प्रणाम।